आज मैं आपको घर पर ही टॉय पिस्तौल बनाने वाली हूँ। सबसे पहले मैं एक मोटर लेती हूँ। मैं मोटर के ऊपर एक लकड़ी के टुकड़े को चिपका देती हूँ। फिर मैं इस टुकड़े पर स्विच लगाकर मोटर से स्विच कनेक्ट कर देती हूँ। अब मैं एक इंजेक्शन लेती हूँ और मैं कुछ इस तरीके से इसे आगे से काट देती हूँ। फिर मैं इस इंजेक्शन को मोटर पर चिपका देती हूँ। अब मैं एक इंजेक्शन के आगे की कैप को उतारकर इंजेक्शन में डाल देती हूँ। अब मैं बैटरी को लगा देती हूँ। अब मेरी पिस्तौल रेडी है। वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट में लवली जरूर लिखना।